ये लें भाईजान, ये फ़ारूक ख़ान साहब वाला कबूतर है, बगला डैडी माशाल्लाह। चेक कर लें, क्वालिटी आपके सामने। फ़िक्स रिंग इसको डला हुआ खान साहब का, फ़ारूक ख़ान का। बकाया मैं आपको शो करवाता हूँ। ये लें भाईजान, शो करें माशाल्लाह। नोक भी देख लें हर तरह से, क्वालिटी वाले बर्ड्स हैं दोनों ही। पर दिखाइएगा, ये लें जी, पर चेक करें। फ़िक्स रिंग दिखाइएगा इसका। ये लें जी, ये फ़ारूक ख़ान के नंबर लिखा हुआ है और वो लिखा हुआ है फ़ारूक ख़ान। चेक कर लें माशाल्लाह।